बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हकीम नूर रहमान चौधरी। आज जिस मकसद के लिए हम वीडियो बनाने जा रहे हैं, ये इसके दो फायदे आपको मिलेंगे। नाम के एतबार से दरख्त है इसका शहतूत। शहतूत के फल से सभी लोग वाकिफ हैं, इस्तेमाल भी करते हैं, मगर इसके पत्ते का फायदा क्या है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। जो लोग कहते हैं ना इसका हम कहवा इस्तेमाल करना चाहते हैं, इसके आपको दो रिजल्ट मिलेंगे। एक, गले में सोजिश है, आवाज बैठ गई है, उठते बैठते चलते फिरते खांसी का हमला शिद्दत इख्तियार कर रहा है, तो आप 7 पत्ते शहतूत के, अभी मौसम बहार आने वाला है, इस वक्त मौसम खिजां का है, मौसम बहार आने वाला है, इस वक्त पत्ते आपको मिल सकते हैं। 7 पत्ते लेके इसका कहवा बना लें। नज़ला, जुकाम, गले की सोजिश, इन तमाम अमराज के लिए बेहतरीन नुस्खा है। फिर इसके अलावा उजलाती खांसी के लिए नहीं, उजलाती शुगर के लिए। खांसी भी 2 किस्म की होती है, एक एसाबी है, एक उजलाती है। अब दूसरा फायदा जो हम आपको बताने जा रहे हैं, ये उजलाती शुगर के लिए, जो यानी कि गर्मी वाले मजाज की शुगर है। उजलाती का मतलब होता है जो जिनका मजाज खुशक और गर्म होता है, उन लोगों के लिए इसके पत्ते का कहवा इस्तेमाल करना ऐसे ही है जैसे सोने का कुश्ता इस्तेमाल कर लिया। उजलाती पेशेंट के शुगर के मजाज वाले इसके 7 पत्ते इस्तेमाल करें। यकीन जानिए पहले महीने आप मेडिसिन को एक साइड पे कर दें, इस पत्ते को एक साइड पे कर दें। अगर आप सुबह शाम इस्तेमाल करते हैं, मेडिसिन कोई भी इस्तेमाल करते हैं, हिकमत के इस्तेमाल करते हैं, एलोपैथिक के इस्तेमाल कर रहे हैं या होम्योपैथिक मेडिसिन इस्तेमाल कर रहे हैं, आप 2 टाइम इस्तेमाल कर रहे हैं, इंसुलिन इस्तेमाल कर रहे हैं, आप 1 टाइम इसका कहवा इस्तेमाल करें, दूसरे टाइम मेडिसिन इस्तेमाल करें। 2 महीने के बाद आपकी वो मेडिसिन भी छूट जाएगी। इसका रिजल्ट आपको मिलेगा स्लो, इतनी तेजी के साथ नहीं मिलेगा, स्लो मिलेगा। और इसके इस्तेमाल के दौरान आपने चीनी से बनी तमाम अशिया से आपने परहेज करना, क्योंकि इसमें कोई इंजेक्शन नहीं है, कोई ऐसी टेबलेट नहीं, कैप्सूल नहीं है जिसके इस्तेमाल करने से आपको फौरन रिजल्ट मिले। आहिस्ता से मिलेगा, हर्बल नुस्खा है, मगर इस बात को मैं आपको यकीन बताता हूँ, इसके इस्तेमाल करने से आपके लबे को ऐसी तकवीयत मिलेगी, वो अपनी इंसुलिन खुद पैदा करेगा। तो ऐसे नुस्खा जाते इस्तेमाल करें जिसके इस्तेमाल करने से आपकी बॉडी को तकवीयत मिलेगी। दुआ में याद रखिए। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। अल्लाह हाफ़िज़।